बेटा, बहुत जोर की भूख लगी है, 2 दिन से कुछ भी नहीं खाया। कितनी गंदी स्मेल आ रही है। इसमें से वेटर कहता, शायद इनको खाना खाना हो। लड़का कहता, अब ऐसे लोग भी रेस्टोरेंट में खाना खाएंगे क्या? अभी के अभी ई से भगा, वरना मैं सोशल मीडिया पर वीडियो बनाकर भेज दूंगा। तुम इस जैसे भिखारी को रेस्टोरेंट में खाना खिलाते हो। तब लड़का इन्हें अलग ले जाकर खाना खिलाता है। तभी लड़का गुस्से में आता है और वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर अपलोड कर देता है। आगे जो हुआ देखने से पहले माँ लक्ष्मी के नाम लेकर वीडियो को एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर से कर देना, जिससे तुम्हारी माँ लक्ष्मी हर मनोकामना को पूरी करे। सोशल मीडिया पर लोग इस लड़का को ही गाली देने लगते हैं।